तो हाँ जी यार, मैं ना काफ़ी टाइम से एक कीबोर्ड ढूंढ रहा था अपने लिए। पहले जो था मेरे पास वो एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड था। अब मैं एक मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढ रहा था अपने लिए जो मेरे गेमिंग में, एडिटिंग में काफ़ी काम आ जाए। तो आफ्टर अ लॉट ऑफ कंसिडरेशंस और काफ़ी रिसर्च के बाद ऑन अमेज़ॉन, गूगल, मैंने ये देखा कि कोई अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड अंडर 3000 रुपीज़ कोई नहीं है। तो मुझे एक वेबसाइट मिली जो इंस्टाग्राम पे अपनी एड्स चला रहे थे, और एक दो मेरे दोस्तों ने भी मुझे बताया कि इस कंपनी का कीबोर्ड ले ले। तो फाइनली वो आ चुका है, मैं आपको दिखाता हूँ। दिस इज़ द कीबोर्ड। अब आओ इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये है क्रेयो का कीबोर्ड, क्रेयो हाइव 98, फुल साइज़ कीबोर्ड है। अब आ जाते हैं कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग पे। दिस इज़ द कीबोर्ड। यार इसका बॉक्स जो है ना बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का है, जैसे कि मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। तो हाइव 98 लिखा हुआ है, क्रियो का कीबोर्ड है, फुल साइज़ कीबोर्ड है, 98% का कीबोर्ड है, ये मैकेनिकल है, 400 डेज़ की वारंटी है। पीछे गो बियॉन्ड लिमिट्स और MRP 6000 जो कि नहीं है बिल्कुल भी। मैंने आपको दिखा दी है इसकी प्राइसिंग। आओ इसको अनबॉक्स करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हमें मिलता है इसका यूज़र मैनुअल, जो कि शायद ही कोई पढ़ता होगा। ठीक है जी। उसके बाद आते हैं इस वाले पॉकेट में। इसमें हमें कुछ कीज़ मिलती हैं। मेरा ये ब्राउन कीज़ वाला स्विच है और की पुलर। देन इसके साथ हमें मिलती है टाइप A टू टाइप C वाली केबल, जो कि 2 मीटर्स लॉन्ग है। और साथ में अब आते हैं कीबोर्ड पे। ये है ब्लैक एंड पर्पल कीबोर्ड। भाई साहब, अच्छा फील हो रहा है पकड़ के कि हाँ कितना प्रीमियम कीबोर्ड है। प्लास्टिक बिल्ड है पूरी, बट इसमें 2 स्टैंड्स का सपोर्ट भी है इसके। एक ये रहा, देन डबल इज़ दिस वन, और 5 ग्रिप्स हैं इसमें। और अब आते हैं इसके कीज़ पे। इसको रखते हैं यहाँ पे। बॉक्स के अंदर हमें 2 स्टिकर्स भी मिलते हैं, एक वाइट एंड एक ब्लैक, जो जिसको जहाँ चिपकाना है वो चिपकाना। देन बॉक्स करते हैं साइड पे। अब आते हैं कीबोर्ड पे। अच्छा, इसमें एक बढ़िया बात है, मेटल का नॉब मिलता है जो कि हम वॉल्यूम के लिए यूज़ कर सकते हैं। देन तो अब बारी आती है इस कीबोर्ड को प्लग इन करने की, इसके टाइप C वाले केबल के साथ जो बॉक्स में मिली थी हमें। ये हो गया है प्लग इन। ये इसकी लाइट का इफेक्ट्स था फर्स्ट टाइम बूट पे। मैंने इसे वाइट पे सेट कर रखा है। इसमें हमें मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं। तो हाँ, हमें क्रेयो के साथ मिलता है इसके ऐप का सपोर्ट भी, जो कि काफ़ी हेल्प करता है इस कीबोर्ड की लाइट कस्टमाइजेशंस को, और बटन सेटिंग्स वगैरह या मैक्रो कुछ भी हम बटन में कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। जैसे कि अभी लाइट आप देख रहे हो, ये मल्टीपल सेटिंग्स हैं इसमें हमारे को मिलती हैं। देन हम अलग अलग कुछ भी हमें प्रीसेट में मिलते हैं, रेड, ऑरेंज, ग्रीन, ब्लू, जो भी मल्टीपल कलर्स होते हैं। तो ब्राइटनेस हम इसकी कम नीचे कर सकते हैं, स्पीड हम इसकी इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे ब्रीथिंग के टाइम पे स्पीड काम आती है काफ़ी। और बटन सेटिंग्स में जैसे हम कोई भी वाई दबाते हैं तो हमें इसमें क्या फंक्शन वगैरह देखना है हम वो भी कर सकते हैं। ये सब इसके ऐप्स के थ्रू सब कुछ कस्टमाइजेबल है। और बाकी सेटिंग्स में हम विंडो लॉक कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं अपने WSAD को इन वाली कीज़ से। देन नम कीज़ को हम इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, जो इसके ये वाली जो लाइट्स है ना, ये बहुत ही ज़्यादा डिम है। जैसे आप देख रहे हो नम पैड, ये देखो, मतलब ये सिर्फ अंधेरे में ही दिखती है। अगर हम इसको दिन में देखेंगे तो ये नॉट विजिबल, मतलब बिल्कुल ही बहुत डिम लाइट है ये। बट ये हाँ, इसकी प्लेसमेंट बहुत सही जगह पे है, इसकी कॉम्पैक्टनेस को और हेल्प करता है। रेस्ट इज़ USB, जो इसमें पोलिंग रेट है वो भी 1000 हर्ट्ज़ तक जाता है, जो गेमर्स को काफ़ी हेल्प करेगा। अभी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ इस कीबोर्ड की साउंड ब्राउन कीज़ के साथ।
this is the volume button in this keyboard and it's made up of metal. It is rotatable and ये वॉल्यूम को अप डाउन करने में और भी कुछ इसके एक दो फंक्शंस हैं उसमें हेल्प करता है ये। और इसमें एक टैक्टाइल बटन भी है जो कि म्यूट एंड अनम्यूट करने में हेल्प करता है। अच्छा यार, इस कीबोर्ड की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत ही सॉलिड ऑप्शन है। अंडर 3000 रुपीज़ क्रेओ हाइव 98 फुल साइज़ कीबोर्ड है ये। मेरी एडिटिंग में काफ़ी हेल्प करेगा ये मेरी। एंड इसमें एक बात है, ये टेक्निकली तो हॉट स्वैपेबल है। ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड है जो इसके स्विचेस है ना, की पुल्स जब हम करते हैं तो ये टूटने का डर है। तो मेरे हिसाब से इसको मॉडेबल भी नहीं बोलेंगे, बट हाँ, अगर आपको कीज़ वगैरह चेंज करने हैं, ब्राउन की जगह ब्लू लगाने हैं या फिर रेड लगाने हैं तो यू कैन स्वैप, बट बहुत ही आराम से करना होगा क्योंकि ओटेमो के स्विचेस हैं और ये पुल करने पे टूट सकते हैं। ठीक है। और इसमें मल्टीपल लाइटिंग इफेक्ट्स हैं इसके, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कि फंक्शन कीज प्लस राइट लेफ्ट करने से इसके जो लाइटिंग के इफेक्ट्स हैं वो चेंज होते हैं। देन फंक्शन की प्लस अप डाउन करने से इसकी ब्राइटनेस में फ़र्क आता है। एंड दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। तो अब आपसे मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।